वालेकुम। मेरा नाम राबिया अज़हर है और मैं यहाँ पे डॉक्टर साहब से अपना ट्रीटमेंट करवा रही थी और मुझे आज 21 दिन हो गए हैं यहाँ पे। मतलब किया तो 2 दिन के सेशन में था, पर 21 दिन के बाद मैं आई हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह काफ़ी मैं बेहतर हूँ। मेरा तो यही मशवरा है आप लोगों को भी कि आप भी ये टीके दवाइयों इन चीज़ों से बचें। डॉक्टर आमिर शहजाद के पास आएँ और इंशाल्लाह ताला बहुत अच्छा आपको यहाँ पे रिज़ल्ट देंगे। ये जो तकलीफ़ें हैं वो इंशाल्लाह ताला यहाँ से दूर होंगी। तो आप यहाँ पर आएँ, बहुत अच्छा ट्रीटमेंट करते हैं। कोई पेनफुल ही नहीं है, कोई कुछ नहीं है, रेस्ट है बस, और कुछ भी नहीं है। कोई मेडिसन इसी तरह के नहीं है। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।